अगर आपको पैराबोलिक मोशन में हाइट, रेंज एंड टाइम पीरियड के फॉर्मूले याद रखना है तो सबसे पहले आपको याद रखना होगा हर्ट को। अब यहाँ पे अपन देख रहे हैं HRT, सब में जो कॉमन चीज आ रही है वो क्या आ रही है, U sin थीटा अपॉन G। सबसे पहले अपन देखते हैं H को, तो यहाँ पे अपन 3 टाइम्स 2 को यूज करेंगे, तो 2 को अपन यूज करेंगे स्क्वायर स्क्वायर एंड 2। अब देखेंगे अपन रेंज को, तो यहाँ पे अपन 2 टाइम्स 2 को यूज करेंगे, तो एक बार 2 आ जाएगा U के स्क्वायर पे और फिर आ जाएगा थीटा के आगे। अब देखेंगे अपन टाइम पीरियड को, तो यहाँ पे अपन सिंगल टाइम 2 को यूज करेंगे, तो इस तरीके से अपन को HRT तीनों के फॉर्मूले याद हो जाते हैं। इसी तरीके के अमेजिंग कॉन्सेप्ट जानने के लिए जुड़े रहे शिक्षा मिशन।